हेलो गाइस, मैं आपको बताऊंगी कि होम रेमेडी काढ़ा कैसे बनाया जाता है। ये आपकी खांसी के लिए बहुत अच्छा है। आपकी इससे खांसी कम हो जाएगी और आपको ठंडी में भी राहत मिलेगी। तो हमें इलायची चाहिए, हमें काली मिर्च चाहिए और हमें लौंग चाहिए। ये तीन चीज़ होनी चाहिए। और जो चौथी चीज़ हमारे पास होनी चाहिए वो है चाय पत्ती। तो आप चाय पत्ती का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई सी भी अच्छी क्वालिटी का। और इसके बाद चाहे तो आप शुगर भी डाल सकते हैं इसमें, लेकिन आप कम डालें, शुगर ज़्यादा नहीं। जैसे कि मैं ये चाय पत्ती यूज़ कर रही हूँ, मेरा ताज का है, मैंने इसको बॉक्स में डाला हुआ है। चलिए बनाना शुरू कर देते हैं। मैं केटल में बना रही हूँ, क्योंकि मेरे पास केटल है तो उसमें बना रही हूँ। आधा गिलास पानी भर लीजिए। एक इंसान के लिए आप आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा ले लीजिएगा। जैसे कि मुझे थोड़ा सा ही पीना है, ज़्यादा नहीं, तो मैंने अपने हिसाब से डाला हुआ है। अपने हिसाब से ही पानी डालिए, क्योंकि आप ज़्यादा डाल देंगे तो वो आधा फेंक जाएगा। तो जितने की ज़रूरत है उतना ही डाल दें। पानी को थोड़ा उबलने दें, थोड़ा गर्म होने दें। जैसे कि आप देख रहे हैं उबल रहे हैं, ये पानी उबल रहा है, इसमें बबल्स आ रहे हैं। ओके, इसको अब चाहे तो और पानी ऐड कर सकते हैं हम, जैसे कि मैंने भी किया हुआ है यहाँ पे। गाइस, ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। आपकी जो खांसी आती है, रुकती नहीं है, सूखी खांसी खासकर, उसके लिए बहुत ही बेस्ट उपाय है ये। आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आप इसे दिन में 3-4 बार ले सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। सुबह ले सकते हैं, दोपहर में ले सकते हैं और रात में सोते वक्त ले सकते हैं। ये बहुत फ़ायदेमंद है। ये एक होम रेमेडी है जो आपको बहुत ही राहत देगा। तो चलिए हम डालना शुरू करते हैं। काली मिर्च है ये, इसको हमने डाल दिया। ये इलायची है, ध्यान रहे इलायची को खोल के थोड़ा सा डालें, थोड़ा सा खुला होना चाहिए, क्योंकि आप उसे डायरेक्ट नहीं डाल सकते हैं, थोड़ा खोल कर। ठीक है, जैसे मैंने खोल दिया हुआ है। अब ये तैयार है, अब इसको डाल देंगे। अब हम लौंग डालेंगे। ज़्यादा तो आपको डालना नहीं है, उसी हिसाब हम ये 4 लौंग की डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे गाइस। ठीक है, सब 4-4 डालेंगे। ओके, अब हम थोड़ी चाय पत्ती डाल देंगे। देखिए, आप चाय पत्ती बहुत ही कम डालिएगा, मतलब आधा इंच, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा डाल देंगे तो एक ही इंसान को देना है तो आधा इंच डालिए। मैं तो वो थोड़ा सा डाला, ज़्यादा नहीं डाला है, उसी हिसाब से, क्योंकि कड़वा हो जाता है। अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो ये काढ़ा बहुत ही कड़वा हो जाएगा और आप नहीं चाहेंगे कड़वा पीना। तो थोड़ा सा ही डालें, आधा इंच एक इंसान के लिए। अगर आप 4 लोगों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा दाल डालना पड़ेगा, उसकी आप टेंशन मत लीजिए। अब देखिए थोड़ा सा उबलने लगा है, इसको थोड़े 2-3 मिनट तक उबालना पड़ेगा, क्योंकि अच्छी तरह से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। इसका फ्लेवर इसके अंदर ही रह जाएगा, जो कि आपके लिए सही रहेगा। इसको थोड़े बीच बीच में हिलाते भी रहिए, इससे फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। उबलने दीजिए, जब उबलने लगे तब उसे उतार लीजिएगा आप। और 2-3 मिनट तक ज़रूरी है गाइस। ठीक है, जैसा कि मेरे पास केटल है तो मैं इसी में ही बना रही हूँ, क्योंकि ये इजी वे होता है बनाने का। और आप चाहे तो गैस में ही बना सकते हैं, जैसे कि आपके पास होगा ही। और कुछ देर में तैयार हो जाएगा गाइस। चाहे तो आप चीनी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है, ये आपकी मर्जी है, पर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, कड़वा नहीं होगा। जैसे कि अब तैयार हो गया है ये, अब ये रेडी हो चुका है। अब इसको मैं बंद करके मैं सर्व करूँगी। इसको छान लीजिएगा ज़रूर, क्योंकि इसमें आपने काफ़ी चीज़ें डाली हैं जो आपके मुंह के अंदर चली जाएंगी। तो आप छान लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जैसे कि मैंने छान लिया है। ये देखिए तैयार हो गया काढ़ा। ये होम रेमेडी है गाइस, आप भी इसको बना सकते हैं, इसका फ़ायदा ले सकते हैं। थैंक यू सो मच।